Hey guys, so what's up? We are working on a MacBook which is upgradable. आज के टाइम में आप लोगों ने कभी सुना नहीं होगा कोई मैकबुक अपग्रेड भी हो सकता है, ये हो सकता है। दिस इज़ 1278 2012 का मॉडल है 1278। अब हम लोग एक्चुअली इसमें डालने वाले हैं एक SSD, नेक्स्ट्रॉन का एक SSD है 500 GB का है। इट्स वेरी चीप एंड इस पर वारंटी आता है, इसलिए हम लोग यही यूज़ करते हैं। कस्टमर को इन्फॉर्म किया हुआ है कौन सा SSD है। ये कंपनी का SSD है। द मशीन इज़ वेरी स्लो, ये ऐसा कंप्लेंट है कस्टमर का। 4 GB का स्टॉक रैम है, 2 GB के 2 स्लॉट है इसके अंदर में। बट हम लोग यहाँ हाथ नहीं लगाएंगे बिकॉज कस्टमर का जो भी टास्क है वो ये जो SSD हम लोग अपग्रेड कर रहे हैं इसी में काम बन जाएगा कस्टमर का। सो इट्स वेरी ईजी। ये एक बार हम लोगों ने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद में हम लोग सबसे पहले यहाँ के जो स्क्रूज़ है वो फिट कर लेंगे। ये स्क्रूज़ होते हैं, ये आपको स्क्रूज़ निकालने होते हैं। ये हम लोग बस स्क्रू निकाल लेंगे, चारों स्क्रू निकाल लेंगे। और सो ये स्क्रू निकल चुका है। अब हम लोग इसमें इंस्टॉल करेंगे यही स्क्रूज़। इसका बिल्कुल वेट ही नहीं है बिकॉज़ ये SATA SSD है। इसमें कोई मैकेनिकल ड्राइव नहीं होती, इसमें चिप होती है जो काम करती है, जिसकी वजह से आपको रीराइट स्पीड जो है वो बेटर मिलती है और इसीलिए आपका मशीन जो है वो फास्ट चलता है। बट इसका जो नेक्स्ट वर्जन है वो डेफिनेटली M2 है, NVMe। M2 इसमें फ़िट नहीं होगा, इसलिए हम लोग इंस्टॉल नहीं कर रहे हैं। सो ये हो गए चारों स्क्रू लग के। अब हम लोग इसको इंस्टॉल करेंगे। टेक दिस केबल, केबल इंसर्ट कर दी। ये आपकी केबल है, यहाँ से लॉक कर देंगे। सो एज़ यू गाइस कैन सी हम लोग ने पैनल पीछे का फिट कर दिया है, पेन ड्राइव कनेक्टेड है और रिकवरी मोड में आ गए। रिकवरी में कैसे आना है, कमांड और R आपने दबा के रखना है। जैसे ही आप पावर बटन दबाओगे कमांड R दबा देना है, आप यहाँ पे आ जाओगे। अब हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे, डिस्क यूटिलिटी में जाएंगे, कंटिन्यू करेंगे। यहाँ पे व्यू ऑल करना है, मेरा कर्सर आप फॉलो कर सकते हो। शो ऑल डिवाइसेस करना है और ये जो डिस्क है इसे हम लोग इरेज करेंगे। जो फॉर्मेट रहेगा वो ऐसे ही रहेगा और इरेज पे क्लिक कर देंगे बस। ये हो गया फाइनली इरेज्ड। अब हम क्या करेंगे, इसे इंस्टॉल न्यू मैक OS, कंटिन्यू, नेक्स्ट, नेक्स्ट, एग्री, नेक्स्ट। नाउ इट हैज़ स्टार्टेड इंस्टॉलिंग। ये वंस इट हैज़ बीन डन, मैं इमीडिएटली नेक्स्ट स्क्रीन शेयर करता हूँ आपको। सो अब ये कैलकुलेट करेगा कितना टाइम लगने वाला है, ये सारी चीज़ें बता देगा यहाँ पे। और अब ये यूजुअली हम लोग इससे कर रहे हैं, डिस्क से कर रहे हैं, तो फिर हार्डली 5-10 मिनट्स लेता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है। सो यहाँ पे दिखा रहा है वो 5 मिनट्स रिमेनिंग। SSD रहने का यही फ़ायदा है कि ये जो मशीन है ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट कर देता है इस पर्टिकुलर मशीन को। और ये SSD वगैरह सारी चीज़ें आप मंगा सकते हो। इफ़ यू वांट यू कैन DM us, हम लोग आपको शिप करा देंगे। सो ये ऑलरेडी इंस्टॉल हो रहा है अभी मशीन में, SSD में। सो इट इज़ शोइंग मी 10 मिनट्स मोर, so we're gonna wait until it's done. So it's almost done now. बहुत ज़्यादा टाइम लेता है ये इंस्टॉलेशन के लिए बिकॉज़ पूरा फ्रेश इंस्टॉलेशन होता है ये।
अब ये इंस्टॉल करने के बाद में हम लोग सबसे बेस्ट चीज़ इसमें इंस्टॉल करेंगे जो है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस फॉर मैकबुक। ये अब हम इंस्टॉल करेंगे और मेरे पास फाइनल कट प्रो भी है, वो भी इंस्टॉल करके देना है कस्टमर को। ये दोनों चीज़ें हम लोग इंस्टॉल करके देंगे इसको इस मशीन पे। टू माई सरप्राइज़ एंड टू योर सरप्राइज़ ऑल्सो, आप लोग भी हैरान हो जाओगे कि ये मशीन फाइनल कट प्रो एक्स सपोर्ट करती है और स्मूथ चलता है। फाइनल कट प्रो इस मशीन पे इतना स्मूथ चलता है कि आपने सोचा नहीं होगा। कोई भी 30-35 हज़ार का आज की डेट में आप लैपटॉप ले लेना, वो भी इस तरह से परफॉर्म नहीं कर पाएगी। ये बहुत स्मूथ चलता है मशीन। ये एक बार बस लोड हो जाए, मैं आपको एक डेमो दिखा देता हूँ। फाइनली ये इंस्टॉल हो चुका है और ये आ चुकी है इसकी बूट अप स्क्रीन। ठीक है, ये हो चुका है कंप्लीट इंस्टॉलेशन डन। अब हम इसमें इंस्टॉल करेंगे ऐप्स। तो अब हम लोग ऐप्स इंस्टॉल कर रहे हैं। सबसे पहले बारी है, सबसे पहले तो ना इसका सिस्टम प्रेफरेंसेस में जाके ट्रैक पैड में जाके टैप टू क्लिक चालू कर देंगे। ये बहुत तकलीफ़ देता है। So we'll go firstly to system preferences and then on trackpad ये सबसे पहले चालू करेंगे टैप टू क्लिक। Now it's nice, okay? So ये लेटर कर देंगे। माइक्रोसॉफ्ट पैकेज इंस्टॉल कर लेंगे। ये अगर आपको पैकेज चाहिए रहेगा प्लीज़ डीएम वगैरह कीजिएगा, ये हम लोग इंस्टॉल करके आपको दे देंगे। ये लाइफ टाइम सब्सक्रिप्शन वाला है पैकेज। ये इंस्टॉल कर रहे हैं हम लोग माइक्रोसॉफ्ट का पैकेज इसमें।
So we'll continue with the another package, and this is the serializer. So we'll close the updates. We don't want to get this updated. ये इसको बंद रखना पड़ेगा. Close, and we are done. We have the official Microsoft Excel now with us. How to update? So this is how you install this package. This is the Microsoft Excel. ये देखा अभी कितना स्पीड बढ़ चुका है इसका. पहले यही पेज ओपन होने के लिए ऐसे दुनिया लग जाती थी. सो हम लोग ये अपडेट बंद कर देंगे वापस से. सो ये हो चुका है इंस्टॉल्ड. अब इसमें फाइनल कट प्रो भी डालेंगे. डू लेट मी नो इफ़ यू गाइज नीड इट. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस लवली वीडियो. हैव अ ग्रेट डे.